दोस्तों, अल्लाह का बनाया एक ऐसा चालाक परिंदा जिसके टैलेंट को देखकर बेशक आप भी हैरान हो जाओगे। इस परिंदे का नाम है सीगल। दरअसल जब भी बारिश होती है तो जमीन में छिपे वूम्स जमीन में बारिश की बूंदें गिरने की वजह से जमीन में वाइब्रेट महसूस करते हैं और जमीन के ऊपर आ जाते हैं, जिससे ये वूम्स नामी कीड़े सीगल का शिकार बन जाते हैं। दोस्तों, जब बारिश नहीं होती तो सीगल इन कीड़ों को बेवकूफ बनाने के लिए क्या करती है, इस तरह सीगल अपने पाँव जोर जोर से जमीन पे मारती है जैसे कि कोई डांस कर रहा हो, और इस तरह अपने पाँव से बारिश जैसी वाइब्रेट क्रिएट करते हैं। फिर वूम्स को लगता है बारिश होने लगी तो वो जमीन के ऊपर आते हैं तो सीगल का शिकार बन जाते हैं। Many thanks for your supporting me. My dream, inshallah, 1 million subscriber in 6 months. Wassalam.